वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है हसन और आप देख रहे हैं होम सर्विसेज। आज मैं आपके लिए लाया हूँ ये इस्त्री का वायर चेंज कैसे करते हैं, ये किस तरह ये इसका वायर चेंज होगा। तो आज की वीडियो में इसके बारे में बताऊँगा। तो चलें शुरू करते हैं। वायर ख़राब हो गई, पीछे ये स्क्रू होता है, ये खोलना है। ये इसमें आप देख सकते हैं दो ये होते हैं, एक ये पॉइंट है और दूसरा ये पॉइंट है, इनको खोलना है। कोशिश करें कि पूरा स्क्रू ना खोलें, वरना ये कि स्क्रू अंदर भी जा सकता है। ये हमने डिस्कनेक्ट कर दिए हैं इसके वायर। इसमें से आप ये निकाल लें। इस्त्री का वायर होता है, इसमें बल ना आए, पूरा खोलना। मैंने आप इसको इसमें स्क्रू लगा लें। ये लगाना नहीं भूलना। इसको आप घुमाएंगे तो फिर ये तार अंदर आगे जाएगा, ये घुमा के। अभी हम इसे कर लें और बाद में से खींच लिया, ये हो गया। तो ये देख सकते हैं मैंने इस पर उंगली से पकड़ा हुआ है। और दूसरा ये कि आप इसे नोज़ प्लास की मदद से आप ये स्क्रू को ऐसे, अगर आपके पास मैग्नेट वाला स्क्रू ड्राइवर है तो ठीक है, अगर आपके पास वो नहीं है तो ये इसका दूसरा तरीका है कि आप ये नोज़ प्लास से ऐसे इसमें रख दें। आप इसमें जब रख देंगे तो स्क्रू सेट हो जाएगा।
अच्छी तरह से टाइट कर दें। हम ये दूसरा वाला लगाएंगे, दूसरा वाला यहाँ पे लगेगा। ये दो जो बाहर आपको नज़र आ रहे हैं, ये थोड़ा करीब है, वो थोड़ा गहरा था। ये इसका इंडिकेटर है, ये इसमें। अब आप ये जो रबड़ की इसकी प्रोटेक्शन जो दी हुई है, इसके निशान तक लाके से छोड़ दें। ये आ गया। फिर भी एक दफ़ा देख लें कहीं से कोई नहीं मसला, ठीक है। अब आप ये से टाइट कर दें। अच्छी तरह टाइट हो गया। इसको हम चेक करते हैं। आप देख सकते हैं इस्त्री ऑन है। तो आज को आपको ये ट्यूटोरियल वाली वीडियो पसंद आई होगी। इसमें हमने इस्त्री का तार लगाने का तरीका सीखा। तो आप ये वीडियो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।